Hello everybody, welcome back to my channel and I am again back with hashtag बहाओ पैसे का पता नहीं कौन सा पार्ट है ये एंड मैंने कुछ तो मंगाया आज विच आई एम वेरी एक्साइटेड। मैंने डब्बा ऑलरेडी अनबॉक्स कर दिया था बट अभी आपके सामने फिर से कर लेती हूँ क्या होगा। एंड तो ये देखो, ये है नकली बाल। बेसिकली दीज आर फेक बैंग्स। तो मेरे को ना बैंग्स बहुत पसंद है बट आई हैव कर्ली हेयर, तो मेरे बैंग्स ना तभी होते हैं जब मैं अपने बाल स्मूथनिंग या स्ट्रेटनिंग या सेट कराती हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। द ओनली डिसएडवांटेज जो मेरे साथ थी कि मेरे बाल गोल्डन हैं एंड ये मैच नहीं हो रहा था, बट कोई बात नहीं, मेरे बाल जब ब्लैक हो जाएंगे वापस से फिर मैं इसको यूज़ कर लूँगी। बट दिस वॉज वेरी नाइस, द क्वालिटी वॉज टॉप नॉच एंड आई गॉट दिस फॉर रुपीज़ अराउंड 229 और 230 फ्रॉम अमेजोन। तो देख लेना, अगर आपको पसंद है तो आप ये ले सकते हो। दिस इज़ वेरी वेरी नाइस एंड आई तो जस्ट लव इट। ओके, बाय।